इस आदमी को ध्यान से देखो और अब बन रही इस मूर्ति को देखो। बिना किसी मूर्तिकार के हथौड़ी छेनी छुए बिना एक कड़क पत्थर को हूबहू असली इंसान का रूप कैसे दे दिया। इसे कहते हैं 3D CNC कार्विंग टेक्नोलॉजी। पहले इस असली इंसान को कैमरों से 360 डिग्री स्कैन किया जाता है और कंप्यूटर में उसका 3D मॉडल बनता है। फिर ये रोबोटिक मशीन कंप्यूटर से कमांड लेकर संगमरमर के पत्थर को एक मिलीमीटर बिल्कुल परफेक्ट काटती है। लोचा यह है कि मशीन बाल से भी बारीक डिजाइन को बिना किसी गलती के तराश देती है। जिसमें इंसानों को महीनों लग जाते, वो काम ये कुछ घंटों में कर देती है। यानी अब मूर्तियां इंसानों के हाथों से नहीं बल्कि कंप्यूटर के दिमाग से बन रही हैं। वैसे क्या ये मशीन इंसानी हाथों के हुनर और उस कला की जगह कभी ले पाएगी? हाँ या ना, कमेंट में अपनी राय लिखें।